लाडो और टूनी चिड़िया की कहानी। एक दिन लाडो और टूनी चिड़िया आपस में बात कर रहे होते हैं। तभी टूनी चिड़िया कहती है, अरे लाडो बहन, कल तुम मेरे घर आना, हम साथ में बाजार जाएंगे। और हाँ, कल मेरे घर में दावत है तो तुम ज़रूर आना, ठीक है? और हाँ, भूल मत जाना, कल हमें बाजार जाना ही जाना है। चलो फिर कल मिलते हैं। ऐसा कहकर वह अपने घर चली जाती हैं। तभी लाडो चिड़िया सोचती है, मुझे कोई काम था क्या आज? फिर उसे याद आता है, अरे हाँ, आज तो मुझे बाजार जाना था और उसके घर पे दावत भी है। चलो जल्दी से चलती हूँ। ऐसा कहकर वह अपने घर से निकल जाती है। टूनी चिड़िया का घर लाडो चिड़िया के घर से दूर था। इस वजह से उसे उसके घर पहुंचने में थोड़ा समय लगता था। देखते ही देखते वह टूनी चिड़िया के घर के पास आ गई। जैसे ही टूनी चिड़िया उसे देखती है तो बोलती है, अरे बहन, तुम यहाँ जल्दी से नीचे आओ, मुझे तुमसे बात करनी है। अरे क्या हुआ बहन, तुमने मुझे नीचे क्यों बुलाया? पता नहीं, हमें बाजार भी तो जाना था। अब जल्दी जल्दी से चलो, नहीं तो फिर काफ़ी देर हो जाएगी। हाँ बहन, जल्दी से चलते हैं, मैं इसीलिए तो आई थी। चलो चलो फिर, देरी किस बात की? ऐसा कहकर दोनों बाजार की ओर निकल जाते हैं। बाजार जंगल से थोड़े दूर था, इस वजह से उन्हें पहुंचने में समय लगता था। पर कुछ ही देर बाद वह बाजार पहुंच गई। सब्जी ले लो, सब्जी, ताजी ताजी सब्जी। भैया, मुझे 2 किलो आलू, 2 किलो मटर और 1 किलो गाजर दे दीजिए। लीजिए भैया, आपका सामान तो पैक हो गया बहन जी। ऐसा सब्जी लेके वो दोनों अपने जंगल की ओर निकल पड़ते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, बाजार दूर थी तो उन्हें थोड़ा समय लगेगा। देखते ही देखते वह टूनी चिड़िया के घर पहुंच जाते हैं। जैसे ही वह टूनी चिड़िया के घर पहुंचते हैं, लाडो उनसे कहती है, बहन, मुझे तुमसे एक बात कहनी थी। तो टूनी चिड़िया कहती, हाँ कहो ना। मैं एक चक्कर लगा के हूँ, तब तक कि तुम खिचड़ी बना लोगी। हाँ हाँ ठीक है, जाओ। ऐसा कहकर लाडो चिड़िया चक्कर लगाने के लिए बाहर आ जाती है। चक्कर लगाने के बाद जब लाडो घर पे जाती है तो देखती है इतनी स्वादिष्ट खिचड़ी है। वो चख के बोलती है, टीनू चिड़िया, तुमने बहुत अच्छी खिचड़ी बनाई। धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।